गांव के किनारे एक बूढ़ा मोची रोज शाम को अपनी दुकान के बाहर बैठा जूते सीता था। एक दिन उसे सड़क पर पड़ा एक छोटा घायल चिड़िया का बच्चा मिला। उसके पंख भीग चुके थे और सांसें कमजोर थीं। मोची ने अपना पुराना रुमाल फाड़कर उसे लपेटा, अंगीठी के पास गर्म जगह दी और दाना पानी रखा। कई दिनों तक वह काम छोड़कर उसकी देखभाल करता रहा। एक सुबह चिड़िया ने पहली बार पंख फैलाए और उड़कर उसकी उंगली पर बैठ गई, जैसे कह रही हो, मैं ठीक हूँ। कुछ क्षण बाद वह आसमान में उड़ गई। मोची की आंखों में चमक थी। दया हमेशा लौट कर आती है।